आज है मेरे पास शॉटगन और आसपास एक दो बंदा है। ओके। चलो आज तुमको दिखाई देते हैं कि कैसे किल किया जाता है शॉटगन से। बस देखो, चलो भाई, देखो अब मैं क्या करता हूँ। बाद में नहीं बोलना कि सिखाए नहीं थे। देखो बंदा आने वाला है और दिखाते हैं प्रो प्लेयर कैसे मारता है। ये हमारा मैं तो सिखा रहा था कि लॉबी कैसे पहुंचा जाता है झटपट।